अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी है टोटल लाइन क्रूजर। इसमें दिक्कत आई थी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। इसको चेक करेंगे, उसके बाद जो दिक्कत आएगी वो दिक्कत शेयर करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। चैनल हमारा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अभी हम इसकी चाबी ऑन कर रहे हैं तो इसका चाबी ऑन नहीं हो रहा है। चाबी इसका ऑन नहीं हो रहा है। अब इसको चेक करेंगे कहाँ से दिक्कत है। सबसे पहले इसकी वायरिंग देखेंगे। नीचे से इसमें जो है पानी भर गया था, इसकी वजह से जो है गाड़ी में जो है वायरिंग का मसला आ गया है। गाड़ी में जो वायरिंग का मसला आया, इसकी वजह से जो है गाड़ी की चाबी ऑन नहीं हो रहा। इसकी वायरिंग हम चेक करेंगे। ये इसका पुश बटन है, ना ही पुश बटन में इसकी लाइट आ रही है, ना ही मीटर में शो कर रहा है लाइट। इसका नीचे जो वायरिंग है, ज्यादातर लैंड क्रूजर में दिक्कत इसकी नीचे की वायरिंग आती है कि साइड में जो है इसमें पानी चला जाता है, उसकी वजह से जो है इसमें दिक्कत आती है। हमने रिमोट पास भी ले गए तब भी इसका जो है पुश बटन काम नहीं कर रहा है। इसमें वायरिंग की दिक्कत है। पहले वायरिंग इसकी सही करेंगे, फिर इसका आगे का प्रोसेसर चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला है। सबसे पहले इसकी नीचे की वायरिंग जो है, ज्यादातर दिक्कत लैंड क्रूजर में नीचे से आती है। इसकी नीचे की वायरिंग चेक करेंगे। उसके बाद इसका कंट्रोल मॉड्यूल चेक करेंगे, फिर इसका फ्यूज चेक करेंगे, फिर इसकी पीछे की वायरिंग चेक करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। ये इसके नीचे की वायरिंग हमने खोला हुआ तो देखा तो इसकी वायर सब ब्रेक थी, इसमें पानी गया। तो अभी इसकी वायरिंग पूरी खोलेंगे। इससे पहले जो है कि हम इसका फ्यूज चेक कर लेंगे, कोई फ्यूज खराब तो नहीं है। अभी इसकी जो वायरिंग पूरी फिक्स है, इसको बाहर निकालेंगे, इसको क्लीन करेंगे, उसको चेक करेंगे कौन सी वायर क्रैक है, कौन सी वायर में करंट नहीं आ रहा, कौन सी वायर में करंट आ रहा है। अभी हम इसकी आगे की तरफ आ गए, इसकी वायरिंग चेक करेंगे सबसे पहले। वायरिंग के बाद अभी इसका फ्यूज चेक करेंगे। फ्यूज चेक करने के बाद इसका जो है अंदर की वायरिंग खोलेंगे। इसका मेन फ्यूज जो है आगे लगा रहता है। स्मार्ट की का जो मॉड्यूल अंदर लगा हुआ है, स्टीयरिंग के नीचे लगा हुआ है, उसका जो है फ्यूज आगे लगा रहता है। तो इसका मेन फ्यूज भी सब चेक करेंगे। उसके बाद इसका ये जो छोटे छोटे फ्यूज लगे हुए हैं, इसको भी सब चेक करेंगे। तो आप लोग भी इसका सबसे पहले गाड़ी आए तो सबसे पहले इसका फ्यूज चेक करें। इसका जो मेन फ्यूज है उसको भी चेक करें, जो ये कांच में लगा रहता है। फिर उसके बाद जो है इसकी वायरिंग साइड वाली खोल के इसको चेक करें। अभी हमने इसकी वायरिंग खोलना है। खोल के इसको क्लीन करेंगे वायरिंग। उसके बाद इसका जो है फ्यूज चेक करेंगे। अभी हमने फिर इसको खोल लिया पूरी। फिर इसको क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद जो है इसका जो है वायरिंग लगाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे। चलिए इसको अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। इसका इलेक्ट्रॉनिक क्लीनर आता है, जो कि उससे क्लीन कर रहे हैं ताकि अच्छे से क्लीन हो जाए। पूरी वायरिंग अच्छे से क्लीन हो जाएगी, इसका करंट बराबर रहेगा तो गाड़ी जो है ओके रहेगी। काफी सारा इसमें जो है पानी गया, पानी की वजह से ये जो वायरिंग खराब हो गई। इसको चेक करेंगे। अभी हम इसको क्लीन कर रहे हैं। क्लीन करने के बाद इसको चेक करेंगे कि
अभी हमने इसका फिक्स लगा देना, लगाने के बाद गाड़ी स्टार्ट करके चेक करना है। वायरिंग हमने क्लीन करके लगा दिया है। गाड़ी की चाबी ऑन करेंगे, ऑन करके इसको चेक करेंगे। गाड़ी में अभी सेम दिक्कत है, चाबी ऑन नहीं हो रही है, अभी सेम प्रॉब्लम है। अभी हमने जो है इसकी क्लीन कर लिया है। क्लीन करने के बाद इसको जो है बाईपास करेंगे। इसकी दो वायर जो है करेक्ट थी, उसकी वजह से ये दिक्कत आ गई है। पहले हमने इसको लगाया तो वो सही थी, दोबारा इसको खोला तो वो उसकी पिन जो है खराब हो गई थी। इसलिए अब इसको दोबारा खोलेंगे, दोबारा खोल के इसको चेक करेंगे। अभी हम इसको टाइट कर दे रहे हैं, टाइट करने के बाद चेक करेंगे। अभी हमने इसको टाइट कर देना, टाइट करने के बाद इसको चेक करेंगे। बराबर इसको हमने टाइट कर दिया है। टाइट करने के बाद इसकी जो दो वायर है, ये दो वायर इसको बाईपास करेंगे। एक ये इसकी ब्लैक है, एक रेड है। ये वायर जो है अंदर से क्रैक हो गई थी। टाइट करते के समय इसकी लग रहा है पिन जो है खराब थी, उसकी वजह से ये जो है ब्रेक हो गई। तो इसकी बाईपास करेंगे वायर, उसके बाद चेक करेंगे। इसके दो वायर हम बाईपास करके डायरेक्ट करके इसको चेक करेंगे गाड़ी में। ये लेफ्ट साइड की वायरिंग हम सही कर रहे हैं, उसके बाद इसकी राइट साइड की भी हमने वायरिंग इसकी सही करी है। राइट साइड भी सेम दिक्कत थी। इससे पहले हमने इसकी फेस उतारी थी, इसकी वायरिंग खाली हमने अंदर से क्लीन करा था। क्लीन करने के बाद इसको बांध दिया था। फिर जो इसकी दो वायर, इसकी जो पिन है, दोबारा खोला तो वो टूट चुकी थी। वो जो है कमज़ोर थी, ये ख़राब थी, उसकी वजह से ये जो है टूट गई। इसलिए अब इसको हमको डायरेक्ट करना पड़ रहा है। इसकी दो वायर इसको बाईपास करेंगे, बाईपास करके इसको डायरेक्ट कर देंगे। डायरेक्ट करके इसको चेक करेंगे। अभी हम इसकी जो दोनों वायर है, ब्लैक वाली वायर इसको जोड़ दिया। अभी इसकी रेड वाली वायर जोड़ रहे हैं। उसके बाद जो है इसमें टेप मार के इसको चेक करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको समझ में आए कि वायरिंग जो है इसमें क्या दिक्कत थी, कहाँ कहाँ से दिक्कत थी। इसका वायरिंग डायग्राम भी आपको बताएंगे, इसमें कौन से वाले में करंट आता है, कौन से वाले में ग्राउंड आएगा।
इसकी वायरिंग भी अभी बताएंगे। उसके बाद जो है पहले इसका फॉल्ट सही कर लें। अभी हमने इसकी वायर तार जोड़ दी है। अब इसका चाबी ऑन कर रहे हैं, चाबी ऑन करके इसको चेक कर रहे हैं। अभी इसकी वायरिंग हमने नीचे सही करी दोबारा भी, तब भी इसका जो है स्विच ऑन नहीं हुआ। तब भी इसकी सेम दिक्कत आ रही है। ज़्यादा काफ़ी गाड़ी में भी यही दिक्कत आ रही है। नीचे की वायरिंग बनाने के बाद भी इसमें यह दिक्कत आ रही है चाबी का। इसका चाबी अब भी नहीं ऑन हो रहा, ना ही इसकी लाइट आ रही है। इसका रिमोट सेंटर लॉक काम कर रहा है, बाकी इसका जो है ये पुश बटन काम नहीं कर रही, ना ही मीटर में लाइट आ रही है। ये वायरिंग हमने पूरी यहाँ से सही करी है। इसको टेप लगाया, टेप अप लगा के इसको ओके कर दिया है। अब इसको हम पीछे चलेंगे। अभी इसकी हमने पीछे की भी वायरिंग खोली हुई थी, पीछे की वायरिंग भी चेक करेंगे। इसकी लेफ्ट राइट साइड की वायरिंग भी इसको भी सही कर दिया। ये पीछे की वायरिंग बीच से हमने चेक किया तो पानी गया हुआ था। उसके बाद इसकी पीछे की वायरिंग खोल के इसकी पीछे की वायरिंग भी चेक करेंगे। पूरा इसका जो है डिकोर बाहर निकाल के इसके पीछे की वायरिंग भी चेक करेंगे। आगे से पूरी पीछे तक इसकी वायरिंग चेक करेंगे। पीछे भी इसकी वायरिंग अगर क्रैक रहेगी तो ये मसला आएगा, सेम सेम ये दिक्कत आएगी। तो हमने पीछे की वायरिंग खोल ली है। खोल के आपको दिखाएंगे कि पीछे की वायरिंग जो है ब्रेक थी, उसमें भी जो है पानी की वजह से पीछे की भी वायरिंग पूरी खराब हो चुकी थी। अभी ये आगे की वायरिंग हमने दोबारा चेक करी, दोबारा इसकी वायरिंग सब ओके है। जो जो दो वायर हमने बाईपास करी थी वो भी सही है। ये इसका जो है कंट्रोल मॉड्यूल लगा हुआ है, जिसको बोलते हैं स्मार्ट की। इसकी जो वायरिंग है, वायरिंग डायग्राम आपको बताएंगे। अभी अभी इसका जो है चेक करेंगे इसमें करंट बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अभी हमने इसका करंट चेक करना है। इसका जो लास्ट वाली दो वायर है वो वायर चेक करना है, इसमें करंट चेक करना है। अभी हम पीछे की वायरिंग इसकी चेक किया तो इसमें की पीछे की भी वायरिंग करेक्ट थी। ये यहाँ ये जो गई है नीचे फ्यूल पंप में गई है, ये इसकी वायर जो है ग्रे कलर की वायर है, ये करेक्ट थी। इसको तार जोड़ा, उसके बाद जो है इसकी पूरी वायरिंग हमने पीछे की कंप्लीट करी। तो उसके बाद इसमें जो लास्ट दिक्कत थी वो इसका कंट्रोल मॉड्यूल है। कंट्रोल मॉड्यूल में दिक्कत थी। उसके बाद इसका ये पुश बटन हमने चेक करा तो पुश बटन में जो है इसकी दो वायर जो है ग्राउंड है और दो वायर जो है सिग्नल की इसकी जो है बीसीएम में जाती है। बीसीएम भी स्टीयरिंग के नीचे लगा हुआ है। इसमें 12 वोल्ट का करंट कोई में नहीं आता है। अब इसकी वायरिंग डायग्राम बताएंगे आपको। इसका जो आगे की ये दो ब्लैक वायर है, एक ब्लैक वायर जो है 12 वोल्ट आता है बैटरी से। उसके बगल वाली ब्लैक वायर इसकी इग्निशन की है। उसके बगल में एक ग्रे वायर लगी हुई है, वो भी इसकी इग्निशन की है। और इधर वाइट वायर है, ब्लैक लाइन इसमें है, तो ये इसकी ग्राउंड की वायर है। इतनी वायर है। और बाकी ये इसकी जो छोटी फिश है इसमें भी करंट आता है। ये हमने एक पिक्चर बना के लिख के इसमें डाल दिया है, आप पिक्चर में देख सकते हैं। ये एक बड़ी फिश की पिक्चर है, एक छोटी फिश की पिक्चर है। वीडियो अच्छी लगे चैनल